वो भी आएगा खांसा खाता हमारा सीना पिराई लागत है, लेकिन ये खांसी छोड़ता ही ना, बस छोड़ता ही ना, जना लागत जनम हमारे पीछे पड़ गई बाटे। अरे बाप रे, ना जीवे पावत है ना मरी पावत है। का बे भौजी? अरे बाबा का बताई, बड़ा खांसी से हम अपने परेशान होगी, बहुत खांसी हमरे आवत है, समझे में नहीं आवत एक दवाई हम का करी, बड़ा दवाई सुई करे लेकिन रच्चो पटाता ही नहीं भाई। देख तोहार के एकदम सरल दवाई बे कर। बताई दे बाबा, हम कई ले दवाइया हमारा जीव छूट जाता है ऐसे। 65 दारू जानत हूँ? हाँ जानी तो। एक पैक मार ले वही दिन सार ठीक हो जाए, कुल भाग जाए। का हो बाबा, सही चली जाए बाबा, विश्वास नहीं होता है। 10 बीघा खेत हमार चला के तोहर खांसिन जाए और का।